आउज़बलत वजीम बसमीम हम पहले बयान कर चुके हैं कि मुसाफिर की नमाज सफ़र की हालत में जो चार रकत है वो दो रकत में तब्दील हो जाएगी यानी उसकी नमाज कसर हो जाएगी अब आज हम वो बयान करने जा रहे हैं कि मुसाफिर है लेकिन नमाज वो पूरी पड़ेगा वो कौन सी सूरतें हैं इंतहाई है अख्तिस के साथ कि अगर मुसाफिर जो है वो आठ फ़रस का सफ़र तय करने से पहले अपने वतन से गुज़र होता है उसका तो तब भी वो नमाज़ पूरी पड़ेगा और अगर ऐसी जगह पर क़याम करता है जहाँ उसने दस दिन रुकना है तब भी वो नमाज पूरी पड़ेगा और इस तरह सफ़र करने का एक कसद कर ले बगैर किसी इरादे के बगैर अपने सफ़र की हद मुश किए कि मैं इतने किलोमीटर सफ़र करूँगा तो इस तरह वो अगर सफ़र करना शुरू कर दे तो उस सफ़र में भी वो नमाज़ मुकम्मल पड़ेगा जिस तरह इंसान होता है कि किसी चीज़ की तलाश के लिए निकलता है उसे नहीं मालूम कि वो कितने किलोमीटर पे जाकर मिल जाएगी या कहाँ तक उसको ये चीज़ मिल जाएगी इस चीज़ को तलाश करने के लिए इस चीज़ को पाने के लिए उसको कितना सफ़र करना पड़ेगा क्योंकि उसको अपने सफ़र की मकदार और हद मुश नहीं है मालूम नहीं है तो वो इस सफ़र के दौरान भी नमाज पूरी पड़ेगा और अगर तो इंसान सफ़र का इरादा तो करता है कि आठ फरश मैं सफ़र करूंगा यानी चौंतालीस किलोमीटर तक मेरा जो सफ़र है इससे ज़्यादा है तो लेकिन जैसे वो सफ़र करता है कुछ सफ़र करने के बाद वो अपने इरादे से मुनहरफ हो जाता है यानी वो कहता है कि नहीं मैं अभी फॉर एग्जाम्पल आठ फ़रश सफ़र था टोटल और उसमें सभी इसने चार फरसक भी सफ़र नहीं किया यानी आधा सफ़र भी नहीं किया और अपने इरादे से मुनहरफ हो जाता है और इस दौरान अगर नमाज का वक्त आ जाता है तो वह नमाज भी मुकम्मल पढ़ेगा और वो अफराद के जिनका पेशा ड्राइविंग है जो हमेशा सफ़र में रहते हैं या वो अफराद जो कसीर सफ़र हैं तो ये लोग भी हमेशा नमाज जो है मुकम्मल पढ़ेंगे और वो शख़्स वो सफ़र वो शख्स जो किसी हराम काम के लिए सफ़र कर रहा हो किसी हराम काम के लिए सफ़र कर रहा हो तो उसका उस सफ़र के दौरान ही अगर वो नमाज़ पढ़ता है तो वो नमाज कसर नहीं बल्कि मुकम्मल पड़ेगा बयान करते हैं कि अगर उसका सफ़र उसके माँ बाप के लिए अजियत का सबब हो माँ बाप के लिए परेशानी का सबब हो वालदे की नाफरमानी का बायस हो तो ऐसा शख्स अगर नमाज़ पढ़ता है सफ़र के दौरान तो वो भी नमाज अपनी मुकम्मल पड़ेगा क्योंकि यह सफ़र उसका सफ़र हराम शुमार हो रहा है और याद रहे कि यह जो नमाज कसर होती है ये फ़कत चार रकती नमाज ही दो में तब्दील होती है मग़रब की तीन रकत जो नमाज है वो तीन ही रकत पढ़ी जाएगी वालेकाम वरम वर्का